तो दोस्तों आप देख सकते हो हमारे पास ये रियलमी का मोबाइल है। इसका स्पीकर जो है चेंज करेंगे। पहले सिम ट्रे खोल दीजिए। सिम ट्रे खोलने के बाद इसका जो बैक पैनल जो है उसको खोलेंगे। देख सकते हो जैसे ये ट्वीज़र वगैरह की मदद से आप इसका बैक पैनल खोल सकते हो। जैसे कि मैंने ये बैक पैनल खोल लिया, ऐसे बैक पैनल खोल दीजिए गाइस। बैक पैनल खोलने के बाद जो इसके नीचे के जो स्क्रूज वगैरह है ये स्क्रू खोलेंगे। आप देख सकते हो मैं स्टेप बाय स्टेप इसके सब स्क्रू खोलूँगा। अब देख सकते हो मैंने इसके स्क्रू सारे खोल दिए हैं। फिर हम ये डिब्बी जो है वो निकालेंगे। डिब्बी निकालने के बाद ये जो आप देख सकते हो ये छोटा सा जो है ये वाला जो है ये स्पीकर है गाइस। ये स्पीकर को हम निकालेंगे और देखेंगे। देखिए काफ़ी ख़राब हो चुका है। आप देख सकते हो इसकी जगह गाइस अब नया स्पीकर रिसेंबल करेंगे। अब देखिए ये जो स्पीकर है ये निकालेंगे पॉलीथीन से बाहर। जैसे कि ये नया स्पीकर देख सकते हो आप। और ये स्पीकर जो है वो हम यहाँ पे लगाएंगे। ये स्पीकर लगाने के लिए आप देख सकते हो जैसे कि मैंने लगा दिया है। स्पीकर लगाने के बाद जैसे कि अपने जैसे खोला था वैसे ही ऊपर रख के फिट करेंगे। फिट करने के बाद गाइस थोड़ा ब्रश वगैरह मार के थोड़ा सर्विस कर देंगे गाइस। सर्विस करने के बाद जैसे कि हमने स्क्रू सारे खोले थे सेम वैसे ही हम सारे स्क्रू लगाएंगे गाइस। जैसे कि आप देख सकते हो मैं सारे स्क्रू लगा रहा हूँ। सारे स्क्रू लग जाने के बाद गाइस ये जो बैक पैनल जो है ढक्कन, वो ढक्कन को थोड़ा ब्रश से थोड़ा सर्विस कर देंगे। सर्विस करने के बाद उसको लगा देंगे। लगा के चारों बाजू से गाइस दबा के उसको लॉक कर दीजिए। लॉक करने के बाद ये जो सिम ट्रे जो है वो सिम ट्रे हम लगा देंगे। ये देख सकते हो ये सिम ट्रे लग चुकी है गाइस। और अभी आप देख सकते हो मैंने कंप्लीट कर दिया है इसको। मोबाइल ऑन हो रहा है गाइस। तो हमारा मोबाइल ये ऑन हो चुका है। अब हम चेक करेंगे साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अब देख सकते हो ये चेक कर लिया गाइस, साउंड प्रॉपर्ली आ रहा है गाइस। तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दो गाइस। धन्यवाद।